अगर आपके गुड़हल के प्लांट में अच्छी फ्लावरिंग नहीं हो रही है, फूलों का साइज़ बिल्कुल छोटा-छोटा आ रहा है या फिर आपका जो प्लांट है ना वो ग्रोथ नहीं कर रहा है, तो आपको क्या करना है, देखिए फ्रेंड्स, ये है कॉफ़ी पाउडर। आपको आधा चम्मच कॉफ़ी पाउडर ले लेना है और इसे प्लांट्स की मिट्टी पर इस तरह से डाल देना है और इसे मिट्टी से ढक देना है। कॉफ़ी का जो पाउडर होता है ना फ्रेंड्स, हमारे प्लांट्स की मिट्टी को एसिडिक बनाने में, फ्लावर लाने में और हमारे प्लांट्स की ग्रोथ में बहुत अधिक सहायता करता है। हमारे प्लांट्स की पत्तियों को ग्रीन बनाने में बहुत अधिक सहायता करता है। तो इसका यूज़ ना आप महीने में 1 बार ज़रूर करें। इसके यूज़ करने से आपका जो प्लांट है ना फूल और कलियों से भर जाएगा।